के भाषण की चर्चा के ऊपर जो कंक्लूडिंग रिमार्क्स दिए थे उसमें उन्होंने भी ये बात रखी कि हमारे लिए, हमारी पार्टी के लिए, हमारी पार्टी के हर कार्यकर्ता के लिए देश सर्वप्रथम है, पार्टी अगली है और उसके बाद स्वयं। और उसी कल्पना से देश हित और जनहित जनता तय करे, ये भावना से हम देश भर में लगभग करीब 7,500 भारत के मन की बात के सजेशन बॉक्सेस देश भर में असेंबली लेवल पे जाएंगे। हर मंडल स्तर पे हमारे कार्यकर्ता प्रमुख स्थानों